आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है सर्दियों के दिनों में, ठीक है, और कफ जम गया है, आपको लग रहा है कि बच्चे को ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम आ रही है, सांस लेने में दिक्कत आ रही है, तो आप ये एल्केम लेबोरेटरीज की लेके आ जाइए इंडिकॉफ एनएस, जिसके अंदर लियोसिटामोल, सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्साइड, गुआनिफेसिन सिरप आती है। तुरंत प्रभाव से अगर आप 3 से 4 दिन बच्चे को देते हो 2.5 ml दिन में 2 टाइम्स या 3 टाइम्स दे सकते हो। अगर ज़्यादा लग रहा है तो 3 टाइम्स, वरना आप इसको 2 टाइम्स दीजिए। 3 से 4 दिनों में बच्चे को एकदम रिलैक्स मिलेगा और उसको ब्रीथिंग करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैं आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।